अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बरकत यूट्यूब चैनल में। तो आज इधर आया हूँ बटरा पीरी मंडी पर। आज माशाल्लाह पता है अभी कुर्बानी आने वाला है। अभी 30-35 दिन है। तो माशाल्लाह जानवर लेने बंदा आता है, अल्लाह उसको तौफीक दे। तो चलते हैं, जो भी होगा रेट इंशाल्लाह बताते हैं। तो इस साल महंगा बहुत, रेट हाई बहुत महंगा है। तो अभी चलते हैं। भाई आप लोग ये दूसरा जानवर ले आया, ये देख सकते हो। ये बहुत बड़ा जानवर, अच्छा है, प्यारा माशाल्लाह। तो 420 मान रहे हैं इस साल माशाल्लाह। रेट बहुत हाई है, आप देख सकते हो। ये जानवर है, 4 मन गोश्त होगा इसका, 4 मन होगा। आपके लिए मैं दूसरा जानवर ले आया हूँ, आप देख सकते हो। ये 420 मान रहे हैं, बटरा ब्री पर खड़े हुए हैं। तो आप माशाल्लाह आप देख सकते हो जानवर। तो 4 मन बोल रहे हैं भाई, इसका वज़न होगा। तो माशा ये साल बटरा ब्री बहुत महंगा है। मंडी जहाँ भी जाओ मंडी महंगा मिलेगा आपको ये। तो चलते हैं दूसरे जानवर के पास, जो होगा आपको मैं दिखाता हूँ। ये माशाल्लाह जानवर आए हुए हैं, 5 लाख मान रहा है इसका। तो भाई इस साल मंडी आप देख सकते हो, ये बटरा पी पर खड़े हुए हैं। तो भाई को बोला इंटरव्यू दे दो, इंटरव्यू नहीं दे रहे। बोला अभी ईद में थोड़ा टाइम है, तो मना किया हुआ सेठों ने। तो चलो भाई, मसला नहीं है आपका, ये देख सकते हो। रेट का पता नहीं, इसका बोल रहे 4.5, इसका भी 4 बोल रहा है। भाई हमें 4 लाख मान रहा है इसका, ये देख सकते हो माशाल्लाह। तो फाइनल क्या हो रहा है उसका इसका? तो फाइनल कितना होगा? फाइनल कितने हो? माशाल्लाह, ये देख सकते हो जानवर। ये दूसरी बार जानवर आए हुए हैं, इसका 380 मान रहे हैं। ये बटरा पीरी पकड़ हुए हैं भाई, आप देख सकते हो। रेट है, आप खुद देख लो। तो मैं आपको बता रहा हूँ, ये रेट चल रहा है इस साल मंडी का, ये रेट है। अब तो ईद में बहुत टाइम है, तो चलो आपको दिखाते हैं। ये बटरा पीरी मंडी है भाई, लगा नहीं है अभी कम लगा हुआ है, फुल नहीं लगा हुआ है। माशाल्लाह रश दे सकते हो, ये इतना रश है। आज संडे का दिन है, तो बंदे आते हैं चेक करना। अभी तो टाइम है थोड़ा सा, अभी बंदा आस्ते आस्ते आते हैं, चेक करते मंडी का। ये 2 दांत है, आप देख सकते हो। ये तो 80 मान रहे हैं। हाथी हाथी है, 80 मान रहे, 2 दांत है, आप देख सकते हो भाई। बट साल आप देख सकते हो माशाल्लाह। ये आप जानवर देख सकते हो माशाल्लाह। तो 280 मान रहे हैं इस साल। हर बंदा रो रहा है बंदा भाई, इस सब क्या करे बंदा। आप खुद देख सकते हो, ये 280 लग सकता है, आप खुद देख लो, क्या बोले भाई। ये 3 लाख मांग रहा है इसका। तो ये देख सकते हो माशाल्लाह, ये सब एक ही रेट है भाई, बोल रहा है। तो क्या करे बंदा, गरीब बंदा कहाँ जाए भाई। जानवर वाला कुर्बान इसको वाला तोहफी देगा। इतना फ़िलहाल मंडी नहीं लगा हुआ है, तो अभी रश भी इतना है, थोड़ा कम है। रेट बहुत हाई है। तो फिर 2 बजे पूछा था, तो भाई बोले बस क्या कर रहे हैं, अभी मजबूरी है। अभी ये दूसरे पर खड़ा हुआ है, ये माशाल्लाह बहुत अच्छा जानवर है। तो 7.5 लाख मान रहा है। बटरा भी मंडी पर खड़े हुए हैं, तो आप देख सकते हो। ये आप देख सकते हो माशाल्लाह। ये 6 लाख मान रहा है, 2 दांत है, तो 6 लाख भाई बोल रहा है उसका। चेहरा आप देख सकते हो, ये बहुत खूबसूरत चेहरा है। बटरा पी मंडी पर हम लोग, ये आप देख सकते हो माशाल्लाह। इसका 6 लाख मान रहा है भाई। शौकीन नहीं हो सकते हैं तो वही ले सकते हैं माशाल्लाह। तो अल्लाह जिसको तौफीक दे।
तो 4.5 लाख मांग रहे हैं। रेट बहुत हाई है भाई इस साल। तो ये भी दे सकते हो माशाल्लाह, ये भी दे सकते हो जानवर। 3.5 लाख मांग रहे हैं। माशाल्लाह आवाम दे सकते हैं, आवाम आ रहा है तो मंडी का रोड कर रहे हैं। देख सकते हो ये माशाल्लाह अभी ये लगा हुआ है, कोई जानवर आए नहीं है तो बटवापुरी में तैयारी हो चुकी है। बस इंशाल्लाह जानवर दूसरे सेंटर पे भी आएंगे। हर इंशाल्लाह जो संडे होगा तो मैं आपको इंशाल्लाह जानवर दिखाऊंगा बटवापुरी के। तो अभी लगा फुल बटर मंडी नहीं लगा हुआ है, तो कम लगा हुआ है बंदा, बस माशा रश है मंडी में और बंदा आ रहा है तो चेक करने के लिए या लेने के लिए। तो फ़िलहाल अभी रश है मंडी पर, अभी दिन बहुत टाइम भी है। तो ये मंडी दे सकते हो, ये मंडी आपको अपना तैयारी किया हुआ है। इंशाल्लाह अभी आस्ते आस्ते हर बंदा आ रहा है, बच्चियाँ भी आते हैं माशाल्लाह, बच्चे को लेके आते हैं अपना घुमाने के लिए। तो अभी चलते हैं आगे। इसका 320 मांग रहे हैं, ये 2 दांत है बच्चे माशाल्लाह, सब तो 2 दांत होते हैं, तो बड़ा होगा तो होगा। ये 3 लाख मांग रहे हैं। तो 2.5 लाख मांग रहे हैं, आप देख सकते हो। ये बहुत बच्चे प्यारे भी हैं माशाल्लाह, और रेट भी आप दे सकते हो। ये सस्ता जानवर है, ये 10 मांग रहे तो 90 में हो जाएगा। तो मैं वहाँ दिखा दूँ हल्के वाले भी जानवर तो महंगे हैं, तो ये 10 मांग रहे तो 90 में आ जाएगी। तीनों का रेट यही है। तीनों यही रेट है। 5.5 लाख मांगे बटवापुरी 5.5 लाख मांग रहे हैं।